Good afternoon, student. In previous video, we had discussed about that verse, autobiography of a great Indian buster. Okay. In previous video, we had discussed about that verse. Okay, and this very great verse, great Indian buster. Okay. Great Indian buster has more than 30 different names in various Indian language. Okay, in Marathi, that bird known as Maldhok and Hum. Okay, and that bird can weigh up to 18 kilo and stand. That bird can stand up to 4 feet in height. Okay, and that poet writer describe about that birds. That writer wrote a very useful information about that birds. Means long white neck and brown wings and tall yellow legs. Okay, and previous video we had a discuss about that point. Okay, and how many enemies of that birds are like means there are different there is many animals who want kill that birds. Okay, and that birds how many friends of that birds like a chinkara, blackbuck and larks. Okay, and that birds told us I eat everything including snake, lizard, small fruits and berries and all short insects. But my favorite item is grasshoppers and beetles. Okay, and that birds told us to how to create a resonating sound. Okay, and this is very good sound. Okay, and after that we discuss about that enemies means that monitor lizard, foxes, dogs, pigs, snakes and eagles are enemies of that birds. Okay, and there is one streak to means there is one streak to that birds. Okay, that the eggs look like a stone. Okay, and this is very useful animals. Okay, and now we will discuss about our second paragraph. Okay, so let us start our second paragraph. Page number 7. Okay, that point you may have. यहाँ तक हमारा हो चुका था यू मे हैव हर. यहाँ तक ये जो लास्ट पैराग्राफ है ये हमारा स्टूडेंट को हो चुका था. अब ये हम देखेंगे. यू मे हैव हर अबाउट अ ग्रेट ह्यूमन फ्रेंड्स ऑफ अवर्स डॉक्टर सलीम अली. ओके, दिस इज ऑटोबायोग्राफी ऑफ दैट बर्ड्स. And that bird said to us, "You may have heard about great human friends of our Dr. Salim Ali." Okay, this is a very great person. He worked properly in his sector, Okay, he helps a lot of helps to that birds. That's why he become a great in to that birds. He had even suggested that we should be given the statue of the national birds of our country, but the honors went our beautiful relatives, the peacock. Okay, that birds told us that Dr. Salim Ali suggested that given the statue of the national birds of our country, but unfortunately that
that honor went to our beautiful relative peacock, because peacock looks beautiful. Miss Peacock also looks beautiful. Okay, so I am happy to tell you that I am the state birds of Rajasthan. Okay, that great Indian busters told us. I am very happy to tell you that I am the state birds of Rajasthan. मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं राजस्थान जो स्टेट है उसका क्या हूँ, स्टेट बर्ड्स हूँ. ओके, मुझे बहुत खुशी हो चुकी है हुई है. मीन्स एक्चुअली डॉक्टर सलीम अली ने कहा था कि इसे क्या दो, ये जो बर्ड्स है बहुत ही अच्छा है, इसे नेशनल बर्ड्स ये जो है वो उनको दे दो. पर वो ऑनर किसको चला गया, पीकॉक को. ओके, नेक्स्ट, वी हैव गॉट 10 सेंचुरीज फॉर आवर प्रोटेक्शन बट सैडली आवर नंबर इज स्टिल गोइंग डाउन. मीन्स हमको वी हैव गॉट 10 सेंचुरीज फॉर आवर प्रोटेक्शन. मीन्स हमारे प्रोटेक्शन के लिए 10 सेंचुरीज ऐसे है वहाँ पर हम रह सकते हैं. ओके, पर जो बात यह है कि हमारा जो नंबर है, नंबर ऑफ बर्ड्स है वो कम होते जा रहे हैं, कम हो गया है. वी यूज टू लिव इन ऑल पार्ट्स ऑफ इंडिया बट स्लोली द ग्रोइंग पॉपुलेशन ऑफ मैन पुश्ड अस अवे फ्रॉम मोर देन 90% ऑफ आवर रीजन. ओके, सो वी यूज टू लिव इन ऑल पार्ट मीन्स इसका मतलब ऐसा होता है कि हम इंडिया के जो सभी पार्ट है वो हम यहाँ पर रहने के लिए यूज़ किए हैं. बट स्लोली क्या हो रहा है, हमारे जो पॉपुलेशन है वैसे तो ह्यूमन का भी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हो रहा है, तो उनकी होम की जो प्रॉब्लम है उसके कारण और कुछ और रीज़न ऐसे है, तो उस हमें क्या होना पड़ता है, पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से हमारे 90% हमारी जो नंबर्स है वो कम हो चुकी है. वी आर अफ्रेड ऑफ हंटर दैट किल अस फॉर फन. वी ऑल्सो डाई ड्यू टू इलेक्ट्रिक पावर लाइन दैट वी कांट सी वाइल फ्लाइंग. व्हेन वी फ्लाई इन द स्काई दैट टाइम वी कांट सी दैट इलेक्ट्रिक लाइन एंड दैट्स व्हाई वी कांट सी that line and that's why all means many birds die for that reason. Okay, and there is other reason also, and that second reason is hunter. Okay, and that means that birds are afraid of hunter that kill us for fun. Okay, means aise jo बर्ड्स है वो हंटर से डरते हैं, क्योंकि ऐसे कुछ हंटर है जो उनके फन के लिए उनको क्या करते हैं, किल करते हैं और मारते हैं. ओके, और पावर लाइन भी ऐसी है जहाँ जो उनको दिखाई नहीं पड़ती, जब वो फ्लाइंग करते हैं तब वो मर जाते हैं. वी आर लॉसिंग आवर होम टूडे, ओनली द लास्ट 200 ऑफ अस आर लेफ्ट इन द वर्ल्ड. इसका मतलब क्या होता है कि हमारे जो घर है वो हम खो चुके हैं. ओके, खो रहे हैं. और जो टुडेज जो कंडीशन है हमारी, तो ओनली कितने बचे हैं, 200 ऑफ अस आवर लेफ्ट इन आवर द वर्ल्ड. मीन्स पूरे वर्ल्ड में हमारी जो नंबर्स ऑफ बर्ड्स है, जो नंबर है वो कितने हैं, 200 है ओनली. ओके, वी नीड यूअर सपोर्ट एंड लव इन ऑर्डर टू सर्वाइव. कैन यू हेल्प अस, मीन्स यहाँ पर मीन्स दैट बर्ड्स टोल्ड अस प्लीज हेल्प मी और प्लीज हेल्प दैट बर्ड्स. ओके, प्लीज हेल्प, वी नीड यूअर सपोर्ट एंड लव इन ऑर्डर टू सर्वाइव. कैन यू हेल्प अस, मीन्स वहाँ पर वो जो बर्ड्स कह रहे हैं कि हमें आपकी क्या है, बहुत ज़्यादा जरूर मीन्स नीड है और आपके सपोर्ट की
सपोर्ट आपका होना चाहिए। ओके, आपका जो सपोर्ट और लव है ये हमको यहाँ पर रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, मायने रखता है। कैन यू हेल्प अस, मीन्स आप हमें हेल्प करोगे क्या, ऐसा क्वेश्चन वहाँ पर पूछा है। कैन यू हेल्प अस, मीन्स वहाँ पर क्वेश्चन पूछा है। तो क्वेश्चन कैसा है, वर्बल क्वेश्चन है, क्योंकि वहाँ पर जो कैन, कूड, मीन, माइट, मस्ट, इससे क्वेश्चन स्टार्ट होता है, तो वो क्वेश्चन क्या कहलाता है, वर्बल क्वेश्चन कहलाता है। कैन यू हेल्प अस, मीन्स हमको आप हेल्प करोगे क्या, ऐसा उन्होंने पूछा है। ओके, नेक्स्ट, यू कैन राइट लेटर टू योर लीडर्स एंड मेक एन अपील टू हेल्प अस। ओके, तो आप तो बोल आप तो कहेंगे सर हम तो घर पर है तो हम उनको कैसे मदद करेंगे। तो उन्होंने कहा यू कैन राइट अ लेटर टू योर लीडर्स एंड मेक एन अपील टू हेल्प अस, मीन्स यू कैन जस्ट राइट वन लेटर टू आवर लीडर एंड टेल देम टू अपील टू हेल्प अस। ओके, हेल्प अस मीन्स आपको क्या करना है, खाली तुम्हारा जो लीडर है, जो भी तुम्हारा लीडर है, उनको क्या करना है, कल एक लेटर सेंड करना है, लिखना है, लिख सकते हो, और उनको आप रिक्वेस्ट कर सकते हो उनको, उनकी हेल्प के लिए। ओके, यू कैन मेक माय ड्रॉइंग एंड सबमिट टू योर टीचर। ओके, यू कैन मेक माय ड्रॉइंग, ओके मीन्स आप ड्रॉइंग भी निकाल सकते हो उस वर्ड्स की, और आपके टीचर के पास क्या कर सकते हो, सबमिट आप कर सकते हो। ओके, यू कैन डिस्कस दिस विद योर पेरेंट्स, कम टू सी अस एट सेंचुरी, बिकम नाउ यू विल नॉट सी अस इन अदर प्लेसेस। मीन्स यहाँ पर एक और जो वे है, तो क्या आप अपने मम्मी पापा से कह सकते हो कि चलो हम वो बर्ड्स देखने जाएंगे। ओके, और आप कहाँ पर हमें देख सकते हो, सेंचुरी में आप हमें देख सकते हो, बिकॉज नाउ यू विल नॉट सी अस इन अदर प्लेसेस, बट आप जो है हमें अदर प्लेसेस पर आपको जो बर्ड्स है, ग्रेट इंडियन बर्ड्स है, वो नहीं दिखाई पड़ते हैं। ओके, सो एंड हु नोज इफ ह्यूमन डोंट हेल्प अस, None of us will be left on the earth. और कौन नहीं जानता कि वहाँ पर जो बर्ड्स है, ह्यूमन है, ह्यूमन ने हमको हेल्प नहीं की तो क्या हो जाएगा, जो अर्थ है, अर्थ पर बहुत कम ऐसे बर्ड्स रह जाएंगे। ओके, यू विल ओनली सी अस इन पिक्चर। ओके, तो बहुत ज़्यादा कम वो बर्ड्स बच गए तो क्या हो जाएगा, आपको खाली हमको पिक्चर में देखना पड़ेगा। यू विल ओनली सी अस इन पिक्चर। ओके, मीन्स आप खाली किस में देख सकते हो, पिक्चर में आप देख सकते हो, देखेंगे आप हमें सेंचुरी में और किसी प्लेस में देखेंगे नहीं देखेंगे, हमारी पूरी की पूरी संख्या जो है वो खत्म हो गई, कम हो गई, तो हम आपको खाली पिक्चर में देखना होगा, आप देख सकते हो खाली पिक्चर में, तो ऐसा होने की नौबत तो नहीं आनी चाहिए, इसीलिए आप हमें क्या करो, सपोर्ट करो, हेल्प करो। ओके, ऐसा और वो जो बर्ड्स है, ऐसे बर्ड्स किसको कह रहे हैं, आपको कह रहे हैं हेल्प करने के लिए। ओके, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी एंड दैट दिस इज अ वेरी यूजफुल इंफॉर्मेशन अबाउट दैट बर्ड्स। ओके, एंड दैट डॉक्टर प्रमोद पाटिल, दिस स्टोरी इज रिटन बाय डॉक्टर प्रमोद पाटिल। ओके, एंड दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी, दिस वेरी यूजफुल इंफॉर्मेशन अबाउट दैट बर्ड्स। ओके, और अब हमारा जो पॉइंट है वो पॉइंट खत्म हो चुका है, उसके जो क्वेश्चन आंसर है वह अब हम देखेंगे। ओके,
देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन आंसर है टू बायोग्राफी ऑफ अ ग्रेट इंडियन बस्टर, इसकी क्वेश्चन आंसर हम देखेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो मीनिंग है आपके नोटबुक में लिख कर लेना है। स्लीमर, उसका मीनिंग होता है थिनर इन एन अट्रैक्टिव वे, ये आपको एग्जाम में आ सकता है। जो पूरे के पूरे क्वेश्चन है आपको अच्छी तरह समझ कर लेना है, अच्छी तरह रीड करने हैं और एग्जाम में ये आ गए तो आपको अच्छी तरह लिखना है। ओके, इम्प्रेसिव का मतलब क्या होता है, अरोसिंग एडमिरेशन। ओके, नेक्स्ट, देयर इज अ स्मॉल फ्रूट दैट ग्रो ऑन बुशेस, अ पाउच, अ शॉर्ट ऑफ बैग, अ पॉकेट लाइक स्पेस, मीन्स दोनों में से कौन सा भी आप एक लिख सकते हो। अ शॉर्ट ऑफ बैग ये लिखा तो भी चलेगा, नो प्रॉब्लम। और ये जो स्लिमर है इसका खाली थिनर लिखा तो भी चलेगा, नो प्रॉब्लम। और इन एन अट्रैक्टिव वे ऐसा लिखा तो भी चलेगा। ओके, नेक्स्ट, एप्पल रिक्वेस्ट प्ले, ओके रिक्वेस्ट भी आप लिख सकते हो खाली। अब देखो ये मीनिंग हो गए, अब हम देखेंगे क्वेश्चन आंसर। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, फर्स्ट डिस्क्राइब द अपीयरेंस ऑफ द ग्रेट इंडियन बस्टर्स। अपीयरेंस का मतलब क्या होता है, वो दिखने में कैसा है, कैसा दिखता है ग्रेट इंडियन बस्टर, ये हमको डिस्क्राइब करना है, लिखना है। ओके, तो देखो द ग्रेट इंडियन बस्टर कैन वेट अप टू 8 किलोज एंड स्टैंड अप टू 4 फीट इन हाइट। खाली आपको इतना इतना देखना है कि ग्रेट इंडियन बस्टर क्या है, वेट उसका क्या हो सकता है, वेट अप टू 80 किलोज, मीन्स 80 किलो से ज़्यादा भी उसका वेट हो सकता है, और वो खड़े रहने खड़ा रह गया तो 4 फीट इन हाइट, हाइट में 4 फीट भी हो सकता है। इट हैज़ अ लॉन्ग व्हाइट नेक, और उसको जो लॉन्ग व्हाइट क्या है, नेक है, गर्दन है, उसके बाद ब्राउन विंग्स है, टॉल येलो लेग्स, मीन्स बहुत बड़े ऐसे येलो ऐसे क्या है लेग्स है, एंड ब्लैक कैप ऑन हीज इट्स हेड, और उसके हेड के ऊपर क्या है, ब्लैक कैप है। ओके, द मेल हैज अ वेल डेवलप्ड पाउच अटैच्ड बिलो इट्स नेक, और नेक के नीचे क्या है, एक पाउच है, वेल डेवलप है, अच्छी एक पाउच है। द फीमेल इज स्मॉलर एंड स्लिमर देन द मेल, और मेल से फीमेल जो है वो कैसी है, स्मॉलर है, कैसी है, स्मॉलर है और स्लिमर है, क्या है, स्लिमर। तो स्लिमर का मीनिंग क्या देखा हमने यहाँ पर, थिनर भी हम कह सकते हैं और इन एन अट्रैक्टिव वे ऐसा भी कह सकते हैं। और लास्ट लाइन देखो, एंड हर नेक इज नॉट वाइड, और उसकी जो मिस फीमेल की जो नेक है वो क्या है, वो वाइट है क्या, नहीं वाइट नहीं है। ओके, तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो तो अब कंप्लीट हो चुका है, अब हम देखेंगे सेकंड क्वेश्चन। ओके, देखो सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, डिस्क्राइब द डांस ऑफ द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। देखो, डिस्क्राइब द डांस ऑफ ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। ओके, योर आंसर इज द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड परफॉर्म्स अ वंडरफुल डांस इट फर्स्ट गोल्फ ईयर इन इट्स पाउच एंड प्रोड्यूस्ड अ रिसोनिंग साउंड इट देन। ओके, मीन्स वहाँ पर उन्होंने कहा है कि ग्रेट इंडियन बस्टर जो है वो बहुत अच्छी तरह डांस करता है, और इट फर्स्ट गोल्स ईयर इन इट्स पाउच एंड प्रोड्यूस अ रिसोनिंग साउंड, मीन्स वहाँ पर जो पाउच है, पाउच की सहायता से वो क्या करता है, बहुत अच्छी जो साउंड है वो साउंड निकलता है, लाइक काउ। ओके, इट देन डांस विथ पफ्ड आउट फेदर कॉक्ड अप टेल एंड ड्रॉप्ड डाउन विंग्स, वहाँ पर वो डांस उसके बाद क्या करता है, डांस करता है, फेदर ऊपर उठता है, उसके बाद कॉक्ड अप टेल ऐसा भी उन्होंने कहा है। ओके, कॉक्ड अप का क्या मीनिंग क्या होता है, राइजर,
उसकी जो टेल है ऊपर ऊपर उठ रहता है एंड ड्रॉप डाउन विंग्स, और जो विंग्स है वो क्या करता है नीचे डालता है। इस तरह हमने देखा कि वो किस तरह ग्रेट इंडियन बस्टर्ड डांस करता है, ये हमने अभी देखा है। ओके तो नेक्स्ट पॉइंट हम देखें, और नेक्स्ट पॉइंट आइडेंटिफाई द फॉलोइंग फ्रॉम द लिस्ट गिवन इन द बॉक्स बिलो। ओके जो वर्ड्स दिए हैं और एक देयर इज वन इंस्ट्रक्शन टू यू, आई विल सेंड दिस फोटो ऑफ दैट क्वेश्चन विद आंसर, डोंट वरी अबाउट दैट, आई विल सेंड अ फोटो ऑन योर ग्रुप। ओके सो आइडेंटिफाई द फॉलोइंग फ्रॉम द लिस्ट गिवन इन द बॉक्स बिलो, फोर नाउन फोर वर्ब एंड फोर एडजेक्टिव। तो आपको क्या करना है, इसमें से नाउन कौन से है, वर्ब कौन से है और एडजेक्टिव कौन से है, ये आपको लिखना है। देखो अब ये बर्ड्स, वंडरफुल, फ्रेंड्स, गैदर, हेल्दी, ग्रासलैंड, हेल्प, बेटल्स, ईट, स्मॉल, लिव और फेवरेट, इसमें से नाउन कौन कौन से है देखो, बर्ड्स, फ्रेंड्स, ग्रासलैंड और बेटल्स, ये क्या है सभी नाउन है। वर्ब कौन से है, गैदर, हेल्प, ईट और लिव, ये वर्ब है। और एडजेक्टिव, वंडरफुल, हेल्दी, स्मॉल और फेवरेट, ये क्या है एडजेक्टिव है। ओके तो उसके बाद का जो क्वेश्चन है वो अब हम देखेंगे। देखो उसके बाद का क्वेश्चन क्या है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट द आंसर टू द फॉलोइंग क्वेश्चन, जो क्वेश्चन दिया है उसका आंसर आपको लिखना है। व्हाट इज द स्पेशल ट्रिक ऑफ द ग्रेट इंडियन बस्टर, ग्रेट इंडियन बस्टर जो है उसके पास ऐसी कौन सी ग्रेट ट्रिक है वो हमें देखनी है। देखो द एज ऑफ द ग्रेट इंडियन बस्टर लुक्स लाइक अ स्टोन। ओके दिस फूल्स predators and protect the eggs from enemies, this is the special trick। इसका मतलब क्या होता है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का जो eggs होता है वो किस तरह दिखता है, looks like a stone, किस तरह दिखता है, स्टोन की तरह वो दिखता है। और इसीलिए प्रेडेटर्स और हंटर जो है वो क्या होते हैं, हंटर और जो अदर एनिमीज है उससे क्या होता है, इसकी प्रोटेक्ट होता है। ओके उससे क्या होता है, प्रोटेक्ट होता है, ये स्पेशल ट्रिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द एनिमीज ऑफ द एज एंड चीक ऑफ द ग्रेट इंडियन बस्टर, ग्रेट इंडियन बस्टर की जो एनिमीज है मीन्स उनके जो शत्रु है एनिमीज है वो कौन कौन से है और उसके चीक के और एग्स के। तो देखो द एनिमीज ऑफ द एग्स एंड चीक ऑफ द ग्रेट इंडियन बस्टर आर मॉनिटर लिजार्ड, फॉक्सेस, डॉग्स, पिग्स, snakes and eagle, these are enemies of that birds. I will repeat that line because this is a very important line, important question. Okay, the enemies of the eggs and chick of the great Indian buster are monitor lizard, foxes, dogs, pigs, snake and eagles. Okay, these are enemies of great indian buster. Our next question is identify the following from the list given in the box below. Okay, identify the following from the list given in the box below. Jo यहाँ पर बॉक्स दिया है उसमें फोर नाउन है, फोर वर्ब है, फोर एडजेक्टिव है, फोर एडवर्ब है और फोर प्रोनाउन है। आपको क्या करना है, वो कौन से प्रोनाउन है, कौन सा वर्ब है, कौन सा एडजेक्टिव है, ये आपको लिखना है। तो नाउन नेम ऑफ एनी थिंग्स और नेम ऑफ एनी पर्टिकुलर पर्सन, एनिमल, प्लेस इज कॉल्ड नाउन। वर्ब क्या होता है, एक्शन वर्ब विच वर्ड्स इंडिकेट एक्शन
इज कॉल वर्ब, जो राइट, कम, गो, स्विम, ये जो वर्ड्स होते हैं उसको हम वर्ब कहते हैं, और नाउन नेम ऑफ एनी थिंग्स, ओके, किसी का भी नेम, तुम्हारे फ्रेंड्स का, तुम्हारा प्लेस का नेम और कोई थिंग्स का नेम, जैसे कि बोर्ड, फैन, लाइट, ये नाउन होता है। एडवर्ब का हमने देखा, एडजेक्टिव दैट विच वर्ड्स गिव मोर इंफॉर्मेशन अबाउट नाउन और प्रोनाउन इज कॉल्ड एडजेक्टिव, लाइक क्लेवर बॉय और ग्रेट इंडियन बस्टर और ग्रेट किंग, आफ्टर दैट स्मॉल एंड लाइक दैट एडवर्ब। ओके, एडवर्ब क्या होता है? एडवर्ब ऐसा वर्ड्स होता है जो व्हेन, वेयर, हाउ, इससे हमने वर्ब को क्वेश्चन पूछा तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, वर्ब आ जाए, एडवर्ब आ जाएगा। जैसे कि देखो, ही सिंग्स सॉन्ग हैप्पीली, मीन्स WH हाउ ने उसको क्वेश्चन हम पूछ सकते हैं, उसने किस तरह गाना गाया, हैप्पीली गाना गाया, तो हैप्पीली क्या हो गया, एडवर्ब। ओके, आफ्टर दैट I get up early in the morning. So early in the means आप कब नींद से जागे, तो आपका आंसर get in the morning आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो in the morning क्या हो गया, adverb हो गया, तो उस तरह वहाँ पर adverb हो गया। और pronoun, pronoun that which words used instead of noun is called pronoun, ऐसा words जो noun के बजाय हम use कर सकते हैं, ऐसा words क्या है, तो प्रोनाउन, फॉर एग्जाम्पल ही, सी, इट और वी, यू, दे, ही, सी, इट, वी, यू, दे और आई, ये क्या है, प्रोनाउन है। देखो, ह्यूमन, वी, डायरेक्टली, प्रोटेक्ट, अराइव, टुगेदर, अवे, हैप्पी, स्लोली, अफ्रेड, यू, अस, एग्स, किल, ची, गुड, लेटर, नीड, स्पेशल, आई, इसमें से वर्ब कौन सा है, नाउन कौन सा है, एडजेक्टिव कौन सा है, हमें देखना है। तो नाउन कौन कौन सा है, नाउन इसमें क्या है, ह्यूमन, एक, चीक और लेटर, ये क्या है, नाउन। और प्रोटेक्ट करना, अराइव, किल्स, नीड, ये क्या है, वर्ब है। एडजेक्टिव, हैप्पी, अफ्रेड, गुड, स्पेशल, ये क्या है, एडजेक्टिव है। एडवर्ब कौन कौन से हैं, डायरेक्टली, टुगेदर, अवे और स्लोली, ये क्या है, एडवर्ब है। और प्रोनाउन क्या कौन कौन से है, वी, यू, अस, आई, एक्चुअली मीन्स प्रोनाउन कौन कौन से होते हैं, देखो आई, आई से बनने वाले जो फोर प्रोनाउन है वो कौन से है, देखो प्रोनाउन कौन कौन से होते हैं, जैसे कि आई, मी, माय और माइन, ही, हिज, ही, हिम, हिज, हिज, सी, हर, हर, हर्स, दे, देम, दियर, दियर्स, ओके, वी, अस, आवर, आवर्स, इट, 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 इट्स, इस तरह प्रोनाउन ये पूरे के पूरे होते हैं, उसमें वी आया है, यू आया है, अस आया है और आई भी आया है, ऐसे प्रोनाउन वहाँ पर आ चुके हैं। तो हम, हमारा जो चैप्टर है ग्रेट ऑटोबायोग्राफी ऑफ ग्रेट इंडियन वेस्टर, ये चैप्टर हमारा पूरा हो चुका है, उसके क्वेश्चन आंसर भी हो चुके हैं। ओके, तो उसके बाद का जो हमारा पॉइंट है, ओके, वो ये 1.3 तो हमारा हो गया, जितना हो गया उतना आपके एग्ज़ाम में आपको आ जाएगा। ओके।